તાજા સમાચાર તમારી ભાષામાં મેળવવા માટે ડાઉનલોડ કરો કરોડ ડેની એપ અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન એ એમ સી એ બસો મીટરની ઊંડાઈ સુધી પાણીની શોધખોળ કરવા માટે સક્ષમ રોબોટિક ઉપકરણ રજૂ કર્યું છે AMC ભવિષ્યના ઉપયોગ માટે ડીપ ટ્રેકર રિમોટ ઓપરેટેડ વ્હીકલ ROV તરીકે ઓળખાતા સાધનોને ખરીદવાની યોજના ધરાવે છે આ રોબોટ કેમેરા અને મેકેનિકલ ગ્રેબરથી સજ્જ છે અને તેને દૂરથી પણ ચલાવી શકાય છે अहमदाबाद म्यूनिस्पल कॉरपोरेशन का जो फायर एंड इमरजेंसी विभाग जो है उसके अंदर एक थर्ड पार्टी एजेंसी ने अप्रोच किया जिसके अंदर उनका कहना ऐसा था कि उनके पास एक ऐसा प्रोडक्ट है जो सोनर टेक्नोलॉजी की मदद से डीप सर्च रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए काफी हेल्पफुल है उसके मद्देनजर रखते हुए हमने नजदीकी जो भी फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स है रेस्क, वाटर रेस्क्यू के लिए उनको बुलाया साथ में एक ऐसा ऑब्जेक्ट पानी में डाला गया जिसको सर्च के लिए ये इक्विपमेंट का यूज किया गया बेसिकली ये इक्विपमेंट की फैसिलिटी ऐसी है कि 200 मीटर डीप तक और 200 मीटर एक्सटेंशन तक सर्च कर सकता है साथ में 120 मीटर की रेंज तक वो सोनार टेक्नोलॉजी की मदद से कोई भी ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई कर सकता है जिसके अंदर ट्वेल्व मेगा पिक्सल के कैमरास लगे हुए टू वे कम्युनिकेशन है एलईडी एल्यूजन की फैसिलिटी है ये जो टेक्नोलॉजी इनके पास है 120 मीटर रेंज वाली जिसकी मदद से हम कोई भी प्रकार के ऑब्जेक्ट जैसे कोई वॉच हो गई कोई पुलिस की जब हमें हेल्प ली जाती है कोई विक्टिम ने अपना मर्डर अटेम्प्ट करने के बाद अपना सुसाइड जो वेपन होता है वो पानी में डाल दिया होता है तो ऐसी कई वारदात हुई है जब हमें फायर डिपार्टमेंट की मदद मांगी गई है तो तब ऐसे सोना टेक्नोलॉजी के उपयोग से काफी कम समय में सुरक्षित तरीके से सर्च ऑपरेशन हो सकता है ओची दृश्यता वाली स्थिति में शोधखोड़ कर सके सौ किलोग्राम सुधी नु वजन धरावता पदार्थो तो उचकी सके વસ્તુઓ અથવા મૃતદેહોને પાણીની અંદર ફેંકી દેવામાં આવે છે ત્યારે આનાથી અધિકારીઓને પણ આ ગુના સંબંધિત તપાસમાં વધુ સહાય મળશે બેલ આઇકોન પર ક્લિક કરીને મેળવો તમામ વીડિયોના ડાયરેક્ટ નોટિફિકેશન